बाप को भूल गया क्या? Hello guys, welcome back to our channel. We are back with a new video guys. It's your boy Ronit. Myself आयुष. हम लोग का आज का प्रैंक है फार्टिंग इन पब्लिक, तो रिएक्शन भी बोल दे। नहीं मतलब देख लीजिएगा आप लोग आप लोग देख लीजिए वीडियो में। तो वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना और फैला दो गाइस वीडियो को। आसपास वॉशरूम का भैया। बड़ा हरामी हो बेटा। हम लोग एक YouTube चैनल से तो एक शूट करेंगे, मतलब मैं पब्लिकली आदमी लोग को मैजिक दिखाता हूँ। मैं बेसिकली मुंबई से 2 साल का कोर्स भी करके आया हूँ मैजिक का। ना तो थोड़ा आँख बंद कर सकते हैं? हाँ हम दूर है, हम कुछ नहीं कर रहे। क्लोज योर आइज, किसी किसी का ओपन है। सब किया क्लोज, डन। ठीक है, मेरा 10 काउंट करने के बाद आप लोग आँख खोल दीजिएगा, ठीक है? देख तो नहीं रहा कोई? 1 2 3 No, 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 no. खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया।